ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਆਈਡਲ ਅਕੈਡਮੀ ਸਮਿਟਰੀ ਰੋਡ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 뮤지컬 ਇਵਨਿੰਗ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਰਵੀ ਨੰਦਨ ਸ਼ਰਮਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਸੰਗੀਤ ਮੇ ਸ਼ਾਮ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਗੀਤ गा ਕੇ ਹਰ ਉਮਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਸੁਰਾਂ ਸੰਗੀਤ ਦੇ ਸੁਲਾਤੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਹਿਫਿਲ ਸਜਈ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਅਵਿਨੰਦ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਸਨਮਾਨਤੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਗਨ ਮਾਨਕਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਤਣਾਅ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਸਾਧਨ ਹੈ ਸੰਗੀਤ ਦੀ ਧੁਨ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਦ ਨੂੰ ਤਰੋ-ਤਾਜ਼ਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਰਵਿੰਦਰਨੰਦਨ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਵਿਸ਼ਾਲ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਆਜ ਮੰਤ੍ਰਿਤ ਹੈ ਇਸ ਇੰਡੀਅਨ ਆਈਡਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਆਯੋਜਿਤ ਸਮਾਰੋਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਦਿਨੇਨ ਬੱਸੀ ਇੱਕ ਆਰਥੋਪੈਡਿਕ ਸਰਜਨ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਜੇਐਲ ਬੱਸੀ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਇਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦਰਦ ਵਾਲੀ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਰਦ ਤੋਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਆਈ ਸੋ ਇੰਨਾ ਕੀ ਸਮਝ ਪਾਏ ਆ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜਾ 뮤직 ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨਿਯਮਤ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਅਕੈਡਮੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ-ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵੰਦੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਬਣ ਕੇ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਥਰੂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਰਾਵਦਾਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰ थैंक यू कहना ताकि ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਨਿਆਮਤ ਬੰਕਸਰੇ ਨੂੰ ਔਰ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਇਹਨੂੰ ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ रियली थैंक यू टू द इंडियन अकेडमी ऑन लाइटिंग थैंक यू सो मच नमस्कार जी मैं डॉक्टर शुमाइला बस्ती हूँ गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर डॉ जे एल पी हॉस्पिटल और क्लाउड नाइन हॉस्पिटल लुधियाना में मैं रवि जी की बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने हमें आज यहाँ एज गेस्ट ऑफ ऑनर बुलाया अपने इंडियन आइडल अकेडमी के म्यूजिकल में यहाँ आके बहुत अच्छा लगा यंग बर्डिंग टैलेंट्स हमारे लुधियाना के जो हम लोग जानते भी नहीं है इतना सुरीला और इतना अच्छा गाते हैं वो रवि जी उन्हें प्रमोट करते हैं मौका देते हैं अपने हुनर को आगे बढ़ाने का और उसे आगे लेके जाने का बाकी जो इंडियन आइडल अपने टीचर्स अपने स्टूडेंट्स को प्रोत्साहित करती है और मंथली उनके इवेंट्स रखती है मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि एक बार आके उसे बिजनेस कीजिए और देखिए कि हमारे लुधियाना में भी कितना अच्छा म्यूजिकल इवेंट होता है और कितनी अच्छी ट्रेनिंग दी जाती है धन्यवाद लगा उसके लिए शब्द कम पड़ेंगे घर से उठ के आने में काम छोड़ के आने में सबको मुश्किल लगता है पर एक बार आ जाए तो उसके बाद बहुत अच्छा लगता है ऐसे लगता है आप दूसरी दुनिया में आ गए आप सबके लिए बहुत बहुत धन्यवाद <laughs> मन तो सभी का करता है गाने का पर सरस्वती माँ सबको <laughs> अपना आशीर्वाद नहीं देती आशा करते हैं कि हम भी कुछ इंस्पायर हो के आगे गाने का मौका हमें मिले तो हम जरूर यू जी मैं डॉक्टर सोनम शर्मा एस्ट्रोल लुध्याना पंजाब से आज मैं यहाँ इंडियन आइडल अकेडमी में आई हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि संगीत सुनकर संगीत गाकर एक ऐसा कहते हैं कि हम खुद को हील कर सकते हैं कोई भी स्ट्रेस हो कोई तनाव हो कोई डिप्रेशन से लड़ रहा हो तो हमेशा हम उसको एक एडवाइस देते हैं कि आप लोग संगीत सुनो म्यूजिक सुनो क्योंकि म्यूज़िक में एक ऐसी स्ट्रेंथ है कि इंसान बैठा बैठा अपनी वर्ष एक ये लो को में खो जाता है तो इंडियन आइडल अकेडमी में आकर कोई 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 बच्चे हैं बड़ी एज एज के भी है तो यहां पे कोई यहां पे इज जस्ट अ नंबर लोगों ने प्रूव किया है और बहुत अच्छा बहुत ज्यादा अच्छा लगे कहते हैं ना घूंस आने अपने आप में तो काफी ज्यादा एक अच्छी मूवमेंट रही है यहाँ पे आना एवरी मंथ यहाँ पे कुछ ना कुछ स्पेशल मूवमेंट्स होती है तो ऑल गुड रहा है यहाँ पे नहीं एक्चुअली जाने का मन तो नहीं है ना मूड है क्योंकि अकेली बैठी हूँ तो मेरे बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता ही रहता है मैं अकेली नहीं रह सकती विदाउट म्यूजिक म्यूजिक तो मेरे रग-रग में है तो जाने का बिल्कुल मन नहीं है बट तो कोर्स जाना पड़ रहा है <laughs> सभी को मेरा नाम सुमरन मिश्रा है और मैं इंडियन आइडल अकेडमी में पिछले एक साल से सीख रही हूँ तो आज हमारे अकेडमी में मंथली फंक्शन था जो कि हर महीने करवाते हैं और इसके साथ साथ आज हम सभी के बड़े गुरु जी श्री सुखदेव साहिल जी वो भी आए हुए हैं तो उनकी भी महफिल है और सबके साथ परफॉर्मेंस दे के अपना बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा बहुत आनंदमय माहौल है आज तो बहुत अच्छा लग रहा है।, है, है जी मन को सुकून मिलता है और सबसे कुछ ना कुछ सीखने को भी मिलता है क्योंकि जितनी ज्यादा एज होती है उतनी ज्यादा आप अलग अलग चीजें एक्सपीरियंस करते हो अलग अलग चीजें सीखते हो बहुत बढ़िया प्रोग्राम कोई सुखाई रास्ते चल रहा है मैंने बहुत खुशी हुई इतने आगे पहुंच के बड़ा वह लग्या मैं माहौल भी और कई बच्चे बहुत अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी आवाज़ें गाने सुनाए जी बहुत तारीफ करें तो उसका तो भी कम तारीफ है मेरे को अल्फाज नहीं हम कि मैं उन्होंने किफ करा अच्छा ही दिखाते हैं टीवी भी इंडियन आइडल जाते गाने बच्चे करते हैं बड़े बढ़िया बंदे जानते हैं उत्तर बड़े बड़े एक्टर आते हैं उन्होंने आवाज़ सुनते हैं बहुत अच्छा प्रोग्राम होगी उच्ची आवाज के मेरे पहुंचे मेरी दुआएं नहीं आगे जय श्री राम